आरा सर के चंदवा बड़कागांव स्थित ब्राइट कैरियर पब्लिक स्कूल में विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया गया, जिसमें प्रथम वर्ग से लेकर दशम वर्ग तक के छात्र छात्राओं ने हिस्सा लिया। विद्यालय के संचालक इंजीनियर अरुण कुमार के द्वारा विज्ञान प्रदर्शनी का शुभारंभ किया गया। विद्यालय के बच्चों ने अपने द्वारा बनाए गए प्रोजेक्ट मॉडल को आए हुए आगंतुकों को दिखाकर समझाया। सभी प्रतिभागियों को विद्यालय के प्राचार्य नीतू सिंह और उप प्राचार्य रविश कुमार सिन्हा ने अपने मार्गदर्शन में तैयार कराया था। सभी प्रोजेक्ट मॉडल की तैयारी में विज्ञान के शिक्षक उत्पल कांत तिवारी, राकेश पटेल, विभा सिन्हा और जोया खान का महत्वपूर्ण योगदान रहा। आगंतुकों ने बच्चों के प्रयास से प्रभावित हुए और उनकी सराहना भी की। संचालक इंजीनियर अरुण कुमार ने कहा कि सभी प्रतिभागियों की मेहनत और प्रतिभा को सलाम करता हूं। इसी तरह हमारे बच्चे नई नई टेक्नोलॉजी और कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ेंगे तो यह स्कूल बहुत सारे वैज्ञानिक देश को देगा और यहाँ से बच्चों को इसरो और नासा जाने का एक अच्छा मार्गदर्शन भी मिलेगा। प्राचार्य नीतू सिंह ने कहा कि सभी प्रतिभागी देश के भविष्य के रूप में उभर रहे हैं। सभी प्रतिभागियों के उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएं भी दी। गुड मॉर्निंग एवरीवन, माय नेम इज सतांग सिंह, आई रीडिंग क्लास वन है। माय प्रोजेक्ट नेम इज एनिमल एंड डियर शेल्टर है। और इसकी बात जस्ट लाइक ह्यूमंस, एनिमल्स एंड बर्ड्स आल्सो रिक्वायर्ड शेल्टर। Explain to them, ma'am. This is a bear. Bear live in dense. Elephant. Elephant live in forest. And this is a lion. Lion live in dense. Deer live in grassland. This live in water. Rabbit live in burrows. Monkey live in trees. This is horse. Horse live in a stable. This is dog. Dog live in stable. This is cow. Cow live in cow sheds. Water. My name is Diya Kumari. We are student of class 2. There is very less drinking water, so we can preserve and we can preserve and rain water. We need model to save water. We can. Good morning, sir. We are a student of standard 2. I am Nishant Kumar. Our project name is mode of transport. These are waterway, airway, roadway and railway. Railway. We are represent her all mode of transport. This is a water transport. This is land transport. This is air transport. This is rail transport. I am class 3. My project name is solar power plant. Solar, simple solar power plant work on the solar energy. It is a generative source of energy. It is a renewable source of energy. Sure. Good morning, sir. This is a working model of JCB. JCB are a variant of backhoe loader. JCB are performed like tasks such like soil, one place to another place, moving soil one place to another. This JCB discovered in October 1945. And JCB theory is pressure equals to force divided by an area. Thank you, sir. And working model of JCB. Sir, this is a working model of the JCB. Yes, sir. Good morning, sir. I explain what is solar eclipse and lunar eclipse. This is my team. I am Pari and spin name. And my name is Sakshi. My name is Mitra. My name is Aradhya. My name is Simha. I am explain solar eclipse and lunar eclipse. First of all, I explain what is eclipse. Eclipse means grahan. Now explain what is eclipse. Eclipse is the wind movement of the planet. It is of the night. Grahan tab hota hai jab koi surya ki light ko bhi hamare toh se grahan karta hai. Now he is explain solar eclipse.
a solar eclipse happen when a moon come in the sun in the between of the earth and its course is shadow on the earth. That is called a solar eclipse. And she is explained on Hindi. Surya wo hota hai jab chandra surya ke beech mein aa jata hai aur usko dhak deta hai. Now I explain what is this. जब हमारा चंद्रमा चंदा आ जाता है और सूर्य की रोशनी में अर्थ पे नहीं आने देता है तब हमारा चंद्र सूर्य ग्रहण लगता है. Now I explain what is lunar eclipse. A lunar eclipse total difference between the sun and moon is shadow of the earth. हमारा लूनर स्लिप क्या होता है हम आपको ये समझाना चाहते हैं. जब हमारा सूर्य की रोशनी अर्थ पे आता है और चंद्र पे ना आए हमारा लूनर स्लिप होता है. Now thank you for this my friend. बताओ सब छोटी भाई. माय नेम इज पुष्पा कुमारी. माय नेम इज सलोनी कुमारी. माय नेम इज नंदिनी दास. माय नेम इज साबे कुमार. माय नेम इज नंदिनी. चलो क्या बनाया आप लोगों ने. वाटर प्यूरिफिकेशन. कन्वेक्शनल वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट कंसिस्ट ऑफ कॉम्बिनेशन फिजिकल केमिकल एंड बायोलॉजिकल फोर्सेस एंड ऑपरेशन टू रिमूव सॉलिड ऑर्गेनिक मैटर एंड सम टाइम न्यूट्रिएंट फ्रॉम वेस्ट वाटर. Now thank you for that project. Good morning sir, today I stand before you to talk about the most remarkable phase. This is the Chandrayaan 3. I am Nazia Praveen. I am Jack Marathon from the standard. I am Aditya Singh from the standard 8. I am Rohit Gupta from class 8. I am Prasad Gupta from class 8. Chandrayaan 3 is the third Indian lunar module conducted by ISRO. It is very proudful moment for India. Indian historical successful moon on the third moon mission on the and this is launching on 23 August 2023. On Sriharikota Space Center and landed on 14 July 2023, and this is conducted by the ISRO. And India became the first country who land a mission on South Pole of the Moon, and it became a fourth country on the Moon of the U.S., Russia, America, and China. Which plan have it work? Good morning sir, I am Shivani Pandey of class 7. Today I am representing our air pollution and water pollution. Water pollution is aquatic pollution, is a contamination of water body usually as a result human activity so that it affect animals, affect include river, ground water and etc. Water pollution is a water pollution is a contamination of water body, and air pollution is a air pollution indoor outdoor involvement of any chemical physical biological change and the agent that modify their of atmosphere character household and any households include the air pollution. क्या बनाया तुमने? This is volcano. Volcano is a mountain or hill with an opening. When a volcano erupts, magma is pushed up through the opening. When a volcano reaches the surface of the earth, it is called lava. The color of lava depends on its temperature. Some volcanoes are made of small pieces of solid lava. It is some that are from erupted from a vent. ब्राइट केयर पब्लिक स्कूल से इंजीनियर अरुण कुमार सिंह. मैं आप लोग को यहाँ पर इनवाइट इसलिए किया हूँ कि मेरे बच्चे यहाँ पर साइंस एग्जीबिशंस में बहुत ऐसे ऐसे प्रोडक्ट को एक्सप्लेन बनाए हैं जो कभी सोच भी कोई नहीं सकता है, जिसमें कि चंद्रयान 3 का बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किए बच्चे और अच्छे बनाए और लाइव करके इसको लॉन्च भी किए यहाँ पर. और जेसीबी का इनका जो प्रोजेक्ट था, कैसे जेसीबी न्यू टेक्नोलॉजी से कम खर्च में जेसीबी को कैसे बनाया जाता है, दूसरा प्रोजेक्ट था. तीसरा प्रोजेक्ट था सोलर पावर एनर्जी को कैसे यूटिलाइज करके अपने घर में विदाउट बिजली कनेक्शंस कैसे हम लोग यूज करेंगे. तो ऐसे ऐसे करीब 15-17 प्रोजेक्ट को बच्चे ने दिखाया है और हमारे बच्चों में इतनी प्रतिभा दिखी है. इस सब बच्चे को हम लोग कहीं भी इसरो में भी अगर हमारा प्रोजेक्ट को इसरो भी सिलेक्ट कर सकता है और नासा तक हमारे बच्चे जा सकते हैं. हमारे बच्चों में इतनी प्रतिभा है और हमारा हर एक साल खासकर ये जो 16 दिसंबर 2023 को ये प्रोजेक्ट साइंस एग्जीबिशंस को हम लोग बना रहे डे के रूप में और ये हर एक साल होते हैं. और इस बार आप लोगों को मैं जो इनवाइट किया हूँ इसके लिए मैं रियली बहुत
बधाई देता हूं कि सब आप लोग आके और हम लोग बच्चे को एक एक प्रोजेक्ट को बारे में एक्सप्लेन कराए हैं और लोगों को आरा के लोगों को और शाहबाद के लोगों को इस एक एक चीजों के बारे में दिखाएंगे। ये हमको बहुत खुशी हो रही है सर। जो प्रोजेक्ट बनाया है हाँ, ये जो हमारा जो स्टैंडर्ड क्लास वन से लेके क्लास टेन तक के सभी बच्चे पार्टिसिपेट किए हैं। सब टीम वाइज बनाया गया है, सभी टीम में टीम लीडर बनाया गया था, टीचर को उसमें सपोर्ट मिला है, टीचर को भी एक एक लगाया गया था, एक एक प्रोजेक्ट में सभी टीचर एक एक टीचर को लगाया गया था। बच्चे चार चार पाँच पाँच बच्चों का जो टीम था वो सभी बच्चे ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लेके और जितनी भी इंसाइक्लोपीडिया गूगल जहाँ से कंटेंट अगर लेना था सब बच्चे व्यवस्था करके और प्रोजेक्ट को अच्छे से यहाँ पर लाके अपने को प्रोजेक्ट को लॉन्च कराया है। मैं बच्चों को पेरेंट्स को ही संदेश दिया हूं कि बच्चे को एक्सप्लोर अपने बच्चे को नॉलेज को ज्यादा से ज्यादा बच्चे को इतना आप ओपन करके रखो कि आप इसका अंत नहीं है, सीखने का अंत नहीं है और जितनी टेक्नोलॉजी में आप अंदर जाओगे उतना ही सीखोगे और वही बच्चे आगे जाते हैं जो टेक्नोलॉजी में पूरा अंदर जाकर और प्रोजेक्ट को बनाकर सक्सेसफुल कराएंगे और इससे पढ़ाई पर भी बहुत सारे बच्चों का असर पड़ता है। अगर एक प्रोजेक्ट को आप अच्छे से एक्सप्लेन करके टीम लीडर बन के और उसमें अच्छे काम करते हो तो आपको ये भी प्लान कर लोगे कि हमको क्लासेस में नंबर वन कैसे करना है, उसके लिए भी आप प्रोजेक्ट बना सकते हो कि मुझे क्लास में कैसे नंबर वन करना है। परिचय, मैं ब्राइटकेयर पब्लिक स्कूल से डायरेक्टर इंजीनियर अरुण कुमार सिंह। क्लास वन से लेकर क्लास टेन तक के बच्चों के लिए हम लोगों ने साइंस के एग्जीबिशन का प्रोजेक्ट बनवाकर उसको अपने प्रदर्शनी करवाया अपने स्कूल में और इससे बच्चों में काफ़ी कुछ डेवलपमेंट सीखने को मिलता है, डेवलपमेंट होता है, टीम वर्क कैसे किया जाता है और बच्चे कैसे एक दूसरे क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं किसी भी वर्क को करने के लिए, किसी भी कार्य को करने के लिए उसमें किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, इन सब चीज़ों से बच्चे जो है अवगत होते हैं और आगे की तैयारी के लिए, आगे के भविष्य के लिए उसके लिए तैयार हो जाते हैं बच्चे। बच्चों में जैसे कि सिर्फ पढ़ने से, सिर्फ किताबी पढ़ने से ही कुछ नहीं होता है, जब तक उसको एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, कागज़ पे उसका वर्क नहीं करेंगे, इन सब चीज़ों को करने से उनको एक्सपीरियंस मिलता है कैसे कार्य को करना है, इन सब चीज़ों के लिए उनको प्रोत्साहन मिलता है। थैंक यू।